हेलो एंड वेलकम। स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो में। मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने एक और बड़ा कदम उठाते हुए अंडर सेक्शन 69A ऑफ द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के तहत चाइना के 43 ऐप्स को बैन कर दिया है, जिसमें सबसे ज्यादा इंडिया में यूज होने वाला ऐप है स्नैक वीडियो। मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर के साथ ये ऐप जल्दी ही इंडिया को अलविदा कहेगा। अगर आप इन 43 ऐप्स को देखें तो आपको ज्यादातर ऐप्स ऑनलाइन डेटिंग वाले ही मिलेंगे। हमें तो ये समझ नहीं आ रहा इन चाइनीज को इंडियन इतने पसंद ही क्यों हैं। अपनी छोटी छोटी आय से सिर्फ इंडियंस को ही ढूंढ रहे हैं। ऑनलाइन डाटा सिक्योरिटी के वजह से इंडियन गवर्नमेंट्स ने इन 43 ऐप्स को बैन कर दिया है। सारे 43 ऐप की लिस्ट और ऑफिशियल ट्विटर हैंडल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। जिसे डिस्क्रिप्शन नहीं पता है वो लेफ्ट हैंड साइड पर इस आइकन पर क्लिक करके डिस्क्रिप्शन तक पहुंच सकता है। अब ये क्वेश्चन उठता है कि हम गेमर्स को सबसे ज्यादा इंतजार है पबजी इंडिया के लॉन्च होने का। क्या वो लॉन्च होगा या सिर्फ इंतजार ही करना पड़ेगा? कमेंट करके जरूर बताइएगा। इंडियन गवर्नमेंट ने 29 जून 2020 को 59 ऐप्स, 2 सितंबर 2020 को 118 ऐप्स और आज 43 चाइनीज ऐप को बैन कर दिया है। और इन सभी का टोटल करें तो अभी तक टोटल 220 यानी 220 ऐप्स अभी तक बैन हो चुके हैं इंडिया में। और आपको क्या लगता है ऐसे कितने और ऐप्स हैं जो चाइना ने बनाए हैं हम इंडियंस की जासूसी करने के लिए, जिन्हें बैन करना अभी बाकी है? वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए प्लीज। बहुत ही कम सब्सक्राइबर हैं, शेयर भी करिए। मैं मिलूंगा आपसे एक और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुशियां बांटते रहिए, कोरोना बाबा से दूर रहिए। जय हिंद दोस्तों।